ये देखें माशाल्लाह इस फार्म की सफाई और फिनिशिंग देखें, आज की इतनी तेज़ बारिश में भी। मैं दिखाता हूँ आपको, देखें माशाल्लाह कैसा है, मज़े का हो गया ना भैया ये माशाल्लाह। इसकी झालर वगैरह देखें माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह। ये फार्म की सफाई माशाल्लाह। बारिश वाले दिन भी माशाल्लाह इतना चमचमाता हुआ हो रहा है फार्म, क्या ही बताएं माशाल्लाह। गुड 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 हो गया। ये बछड़ी दिखाता हूँ मैं, बहुत मस्ती वाली है। यहीं से देखना, ये एक्टिव हो जाएगी। हो गई, मना कर रही है नहीं आना करीब। चलते हैं इसके करीब। हुई मना कर रही है, नहीं नहीं आ जाऊं, नहीं थोड़ा पास पास तो आ गए हम, लेकिन बहुत गुस्से में। ये देखिए माशाल्लाह क्या प्यारी बच रही है माशाल्लाह। जानवरों की सहूलत देखें माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो थोड़ा पानी है ये भी सूख जाएगा। हो ये तो गुस्सा कर रही है। बोलिए नो, क्या हो गया? बस प्यार करने आया हूँ। ओ भाई नहीं नहीं नहीं, इसको तंग नहीं करते। ये गुस्सा कर रही है, मना कर रही है, इसको तंग नहीं करते हैं। चलें बाकी देखते हैं क्या माहौल है। आए इधर आए, मेमार कैटल फार्म बहुत वीआईपी और